हेलो। हेलो। अरे यार, लगता है इसकी मम्मी उठा ली। क्या करूँ क्या करूँ क्या करूँ? आइडिया। हेलो आंटी, मुस्कान किधर है? अरे बेटा वो तो मार्केट गई है। ओके आंटी। हेलो बेटा। हाँ बोलो ना आंटी। वैसे बेटा तुम मुस्कान के क्या लगते हो? आंटी मैं उसका फ्रेंड लगता हूँ। ठीक है बेटा। हेलो आंटी, सुनो ना। हाँ बेटा बोलो। अच्छा आंटी, आप लोग के घर पे लव मैरिज अलाउड क्यों नहीं है? किसने बोला बेटा? मेरी शादी तो लव मैरिज से ही हुई थी। अच्छा, आप लोग की जात सेम होगी। नहीं बेटा, हम दोनों की ही जात अलग अलग थी। लेकिन मुस्कान तो मुझसे कह रही थी कि मेरे घर पे लव मैरिज अलाउड नहीं है। अरे बेटा वो तुम्हारा काट रही होगी।